Shalini Bahan, who is contributing editor of News18.com, the online arm of CNN News 18, formerly known as CNN IBN. She has an experience of over 2 decades in print and digital media. She has worked with national diaries like the Indian Express, the Hindustan Times, the Deccan Herald, DNA, and the Times of India. She has covered states like Gujarat, Madhya Pradesh, Punjab, Haryana, and Himachal Pradesh. She had a stint of teaching in St. Xavier, Ahmedabad, and worked as a brand manager and communication in charge for premier institutes like SEP and MICA. So to know about the role of media in generating awareness about Earth Day, I would like to call you ma'am to share her valuable knowledge and experience. Hi everybody, when you hear such a long description, you already get bored. I know that. I have sat on the other side many a times. I want to just begin with one thing. How many of you all have seen the Google Doodle today? If you haven't, please see it. Yeah, please. And also, please read what the explanation of that image says. Google changes its doodle every day. I'm sure all of you know that. But so today they have concentrated on Earth Day. But why they chose this particular message and this particular image, that explanation they have given. So. Just go through it once, it will be easier for me to start the talk with you. Have most of you seen it now? Have you understood what it is trying to say? Okay, so why has Earth Day come into existence? Can anybody tell that to me? Why we celebrate an Earth Day in the world? Why is April 22 chosen as the Earth Day? Any basic idea, even if it has just crossed your mind, you can say, because all of us are not necessary, we need to know everything. Even if you have an half-baked information, please raise your hand and let me know. Don't do a Google right now, please. Before today, have you heard that there is an Earth Day? Okay, so if you have heard that there is an Earth Day, did it ever cross your mind? Did it ever cross your thought process ki Earth Day kyun manaya jata hai? Why is April 22 chosen as the Earth Day? And it is not matlab 5 saal pehle, 10 saal pehle. Earth Day came into existence in 1970. Okay, so why it came to existence? Why did people need to think about protecting the planet? Earth Day is basically started with the idea of protecting the planet Earth. So this year there is a theme. What is the theme that we have this year? Every year Earth Day has a theme. So this year the Earth Day theme that the creators have chosen is invest in our planet. Okay, so do you understand what are some of the things when we say protect our planet?
Pardon? Somebody said something. Resources. Okay. Anything else? When we are saying protect our planet, what exactly do we mean by saying protect our planet? How else do we protect our planet? And by protecting air and water and make like keeping it fresh as much as we can. Okay, so when you're doing these things, when these are just basic, very basic 3-4 points, when you're doing these things, you're saying that you're protecting your planet. And when you're not doing these things, what is happening? Exploitation and loss of biodiversity. And that leads to? There is something more technical to it, which is called global warming, which we all are battling with right now. Okay, so Earth Day is basically an attempt to look into these factors on what is affecting our planet, what is it that is leading to these factors. I mean, see, it's global warming is not something that has happened yesterday. Global warming is something maybe which you have heard your parents say. They might not use the term global warming, but I'm sure you have heard your grandmoms or your mom say at home ki pehle garmi aisi nahi hoti thi, pehle barish aise nahi girte the. See, you know, they are not able to explain it to you in very technical terms as educators have been able to explain it to you. But these are some of the factors that when people thought of coining this term Earth Day, they decided that these are some of the factors that they need to look into when you are celebrating such a day. So in 1970, this day was coined because that was the first time that a senator in America realized that this is something that is going to start affecting the planet in the years to come, in the decades to come. And in 1970, that means today is 2022. How many years ago? 52 years ago, this day was conceived. And then there was something called the earthday.org, which plans all the events worldwide to look into which countries should participate and in what way they should participate. So without getting into much technicalities of what Earth Day is all about, are you sort of clear what Earth Day and Environment Day is about? They are two different days. When is Environment Day celebrated? वो हैवी हो जाएगी और उसको अपनी फ्लैश के अंदर जो टैंक है जिसमें पानी होता है उसके अंदर किसी तरह से फिट कर दो, फिट हो जाएगी वो. एटलीस्ट जितनी स्पेस उसने ऑक्यूपाई की है आपका पानी उतना ही कम यूज होगा. आई एम नॉट सेइंग दैट कि अगर आपकी फ्लैश क्लियर नहीं होती तो भी आप उसको करो. आप मैंने एक बॉटल बोली, आपने ओवर एंथुजियास्टिक होकर उसमें चार बॉटल्स भर दी और फिर आपकी फ्लश क्लियर ही नहीं हुई तो फिर आपकी मम्मी ने कहना ये कहाँ से सुन के आए हो. सो आई एम नॉट सेइंग दैट, बट दीज आर वेरी सिंपल एंड डूएबल थिंग्स एट आर प्लेस विच वी ऑल कैन डू. एंड वो कहते हैं ना कि बूंद बूंद से सागर बनता है. अगर हम सब कोशिश करेंगे तो ये चीजें बदल सकती हैं, जरूर बदल सकती. So this is this, these are two, you know, very simple things. One very important thing that I wish to, you know, ask all of you, and before we get into it, let me check that, you know, how attentive you all are. Kar le choti si exercise. Yes sir. Pakka? Yes. Pakka? Chalo fir raise your right hand. Acche se. Haan matlab aise ye wala haath nahi hota ki matlab maine khada bhi kiya maine nahi bhi kiya. Aise hona chahiye bilkul straight. Okay. So just join your pointer finger with your thumb. Okay, now focus whatever I will do. Okay, so just wave your hand very gently. मतलब circle नहीं बनाने ऐसे ऐसे नहीं ऐसे wave करने के लिए बोला ठीक है. Now little bit more fast. जितना तेज कर सकते हो उतना तेज करो. Now put it on your chin. भाई chin ये cheek होती है. अब
मतलब ये इशारा होता है कि भाई बस कर, हम थक चुके हैं, है ना। वो मैम ने बड़ा अच्छा बोला कि मीडिया चैनल कैसे कंट्रीब्यूट करते हैं। एक चैनल पे एक भाई साहब आते हैं रात को, जो बोलते हैं ध्यान से देखिए इन सबको, क्या सुन रहे थे ये इस हॉल में, है ना। तो फिर मतलब थोड़ा सा जागो, जागो ग्राहक जागो होता है ऐसे। तो मैं बस 5 मिनट और लूंगा और 2-3 चीजें मेरे को बोलनी है आपसे और एक छोटी सी और वीडियो आपको दिखाऊंगा। The next very important thing is without any bias, but just think about it. It's a food for thought. I have mother at my place. I have my sister. You all, you know, with due respect to the gender, you know, women, we have almost 33.6 crore girls and women in our country, those who menstruate every month. 33 करोड़ लड़कियां महिलाएं हमारे पास हैं इस देश में, जो जिन्हें हर महीने माहवारी आती है, ठीक है। अब बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि इसका अर्थ डे के साथ क्या लेना देना, ठीक है। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं दैट मेंस्ट्रुएशन इज अ टैबू, है ना, हम उसके बारे में बात भी नहीं करते। लेकिन ऑफकोर्स लेट मी मेक यू वेरी क्लियर दैट मेंस्ट्रुएशन इज नॉट अ टैबू, इट्स अ ब्लेसिंग। अगर मेरी मदर को पीरियड्स ना आते तो शायद मैं पैदा ही ना होता, तो वो हम सबके लिए ट्रू है, इट इज एप्लीकेबल टू एवरीवन, ठीक है। नाउ व्हाई आई आस्क्ड यू दिस क्वेश्चन और व्हाई आई शेयर दिस विद यू इज इट्स अ वेरी सिंपल फैक्ट दैट द सेम थिंग व्हिच हैज हैपेंड विद पॉलिथिन्स, द सेम थिंग हैज हैपेंड नाउ यू नो विद सैनिटरी पैड्स। आई एम नॉट अगेंस्ट एनी ब्रांड, आई एम नॉट अगेंस्ट एनी प्रोडक्ट, इट्स अप टू यू, इट्स योर चॉइस। But do we know that what kind of products are available in the market? Are you aware about she cups, the silicone she cups? Are you aware about tampons? Are you aware about the cloth pads? Are you aware about the washable, reusable cloth pads? So what I'm trying to make to all of you is, we are not against the personal space, we are not against the hygiene. It has to be maintained well, but choose your product wisely. As the polythene takes more than 100 years to decompose, the same thing is true for sanitary pads. And why I gave you this figure is very important. Although I believe mathematics or statistics wale, ki statistics is the biggest lie. So you can play around, easily with numbers, but with due respect, sometimes where numbers are very very important, we have to think very judicially that what exactly we are doing. And 1/3 of the students who pass out their schools reach out to the colleges, and usme se bhi kitne hai jo university tak pahunchte hain. Ab Punjab university ki baat alag hai, wahan pe jo bhi aap chale jao, jisko bhi aap pooch lo, wo kehta hai main to civils ke liye taiyari kar raha hu, मैं तो पीएचडी कर रहा हूँ, है ना। जैसे पंजाबी में ना, पंजाबी कहते कि सिंगर कितने ने, कहते इट चक्को सिंगर पे, कहते ना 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 इट के उत्ते भी बैठा है, है ना। एवं यूनिवर्सिटी है वो, जेडे मर्जी बंदे भी पूछ लो, कहना मैं तो स्कॉलर ही हूँ, मेरे तो उत्ते कोई है ही नहीं, है ना। सो विच इज ट्रू, बट वॉट एग्जैक्टली वी आर डूइंग इन रियालिटी, वॉट वी आर कंज्यूमिंग, इट्स द मार्केट विच मोटिवेट अस, विच यू नो मोबिलाइज अस, which creates that kind of sense within us that what to buy and what not to buy. So think twice before buying. This is something very very important for us. Hum ek se poochte hain, dusre ko poochte hain, Apple hai tere paas, mere ko bhi Apple hi chahiye, tumhare paas ye hai, mere ko bhi yahi chahiye, theek hai. So hum sab ko bhook bhi alag se lagti hai, hum sab ki you know choices or dislikes, likes and dislikes different hai, isi tarah se hamari body bhi different hai. Whatever you are trying to use on your body, choose it wisely, because it is not only you who is being you know affected by it, but it is we all who are contributing for this, theek hai. So ye bahut important ek aspect hai, aur ek chota sa video aur aapko dikha dete hain, aur ye video thoda sa सेंसिटिव है,
So if you people have high emotional you know involvement content you know अगर आपका है तो आप आंखें बंद कर सकते हैं, बट ये एक रियलिटी का वीडियो है. ये उदयपुर का वीडियो है और ये लाइव मतलब रियल वीडियो है, इट्स नॉट अ फेक वीडियो. सो जस्ट सी दैट यू नो व्हाट वी पीपल आर कंट्रीब्यूटिंग. और जो थोड़े कमजोर दिल वाले हैं बता सकते हैं कि यू नो दिस इज व्हाट आई एम फीलिंग, बट व्हेन दीज लिविंग बीइंग्स दोज हु कांट शेयर देयर फीलिंग्स यू नो बाय सेइंग इट, इट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट फॉर अस. एंड जाने अनजाने में वी आर कंट्रीब्यूटिंग फॉर अ बिग क्योस और फॉर अ बिग मेस व्हाट इज हैपनिंग. सो प्लीज, एंड दिस इज नॉट ओनली लिमिटेड टू यू नो अ पर्टिकुलर प्लेस, दिस इज हैपनिंग एवरीवेयर. ठीक है, हम खड़े होकर ये तो बोल देते हैं कि भाई स्ट्रे काउज हैं, स्ट्रे बुल्स हैं, यू नो, एंड दे आर रोमिंग ऑन द रोड्स, बट दिस इज द रियलिटी. सो प्लीज़ कोशिश कीजिए. हम सब में से बहुत सारी हमारी मम्मियाँ बहुत यू नो दे आर वेरी रिलीजियस और वो कहती हैं बेटा तू जाते हुए प्लीज़ ये दो रोटियाँ हैं, ये रात का आटा फूल गया था ये मैंने डाल दिया, ये प्लीज़ जाते हुए है ना गौ माता का आशीर्वाद ले लेना. तो हम आशीर्वाद नहीं ले रहे, हम कुछ और ही कर रहे हैं. ठीक है, सो प्लीज़ we all are you know you all are very learned highly educated people, and please I request you ye choti choti cheeze bhi agar hum band kar denge we are really contributing in a big manner, and these are very very important things, very important. And one last very important thing that I have to share and before I close down, I had seen this very nice practice at IIM Ahmedabad. उनके हर एक हॉस्टल के अंदर जहाँ पे वो खाना खा के अपनी प्लेट रखने के लिए जाते हैं वहाँ पे वेइंग स्केल पड़ा है,
उस वेइंग स्केल के ऊपर एक टब पड़ा और वो टब आपको बताता है अगर मैंने इतना खाना छोड़ा तो मैं उसमें वो डिस्पोज ऑफ करूँगा एंड देन आई पुट माई प्लेट फॉर यू नो क्लीनिंग और साफ करने के लिए. और वहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है, एक सेंटेंस, टुडे वी यू नो वेस्टेड दैट मच फूड. सो हम उस चीज़ की वैल्यू नहीं करते हैं क्योंकि हम जाने में अनजाने में बहुत खाना वेस्ट कर रहे हैं. और किसी ने अभी मैम ने भी बोला था, स्वाति जी ने, कि कितना मेहनत से अनाज उगता है, ठीक है, और कैसे प्रोसेस होकर वो दुकान तक पहुंचता है और आपके पेरेंट्स की हार्ड अर्न मनी से आप उसको खरीदते हो और आपकी मम्मी इतनी मेहनत से उसको पकाती है और वो आप तक पहुंचाने की कोशिश की जाती है. और अगर हम लोग उसको वेस्ट कर रहे हैं सो ऑफकोर्स वी आर वेस्टिंग लॉट ऑफ थिंग्स एंड ऑल दीज थिंग्स यू नो कॉन्ट्रीब्यूट टुगेदर. जो उन्होंने एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बोली थी, फॉर क्लाइमेट चेंज, फॉर ऑल सच काइंड ऑफ थिंग्स. किसी ने बीच में सवाल पूछा था कि 20 डिग्रीज और 40 डिग्रीज इन मिड मार्च, और जब हम स्कूल में पढ़ते थे तो मार्च में स्वेटर डाल के जाते थे, है ना. तो जाने में अनजाने में हम सब ने बहुत कुछ यू नो वी आर नॉट यूजिंग अर्थ बिकॉज वी आर मिस यूजिंग. देर इज एन एंड टू एवरी नीड बट देर इज नो एंड टू एनी ग्रीड, ठीक है. और मेरे को ये लगता है कि आप सब लोग जब भी 2 साल 3 साल 4 साल में जिस भी प्रोफेशन को ज्वाइन करोगे, जहाँ पे भी जाओगे, अगर आप उस प्रोफेशन में जिस भी तरीके से कोई भी कंट्रीब्यूशन कर सकते हो, इट इज़ गोइंग टू मेक अ बिग डिफरेंस, ठीक है. छोटा सा एक डिफरेंस कई बार बहुत बड़ा होता है. द सिंपलेस्ट एग्जाम्पल इज कि सचिन तेंदुलकर 99 पे आके बहुत नर्वस हो जाते थे, है ना, क्योंकि 100 करना होता था. लेकिन 99 में भी एक ही, सिर्फ एक की इम्पॉर्टेंस है, ओनली वन स्कोर, वन रन टू मेक इट 100. सो जो एफर्ट्स आप सारे कर रहे हो वही 99 बनेंगे और उसी में से कोई एक होगा जो एक और एफर्ट करेगा जो उसको 100 तक पहुंचा देगा. सो नेवर एवर फील इन योर लाइफ दैट व्हाटएवर यू आर डूइंग इज नॉट बीन सीन बाय समवन. हम खाना टेबल के ऊपर बाद में आता, पहले हम फोन निकालते हैं, फर्स्ट क्लास फोटो खींचते हैं और सबसे पहले उसको इंस्टा पे डालते हैं, ठीक है. और फिर आगे से डायलॉग क्या होता है, बैरियां दे कलेजे फूकने जैसी अच्छे रोटी खाई है भाई, किसी को क्या लेना देना तुमने कहाँ खाना खाया, है ना. एंजॉय योर फूड, रिलिश दैट गुड मोमेंट. कोविड हैज शोन अस, जैसे हम बर्ड्स को पिंजरों में बंद करते हैं ना, या जू बंद करते हैं, ऐसे कोविड ने हमें बंद कर दिया था. तो अब आप समझ लो, फिर हम बोलते हैं मैनेज अ सोशल एनिमल, है ना. तो समझदार को इशारा बहुत होता है. सो वंस अगेन आई एम रियली ग्रेटफुल एंड थैंकफुल टू द प्रिंसिपल, टू द कॉलेज अथॉरिटीज, डॉक्टर सुमिता, अक्षदीप, दीपा एंड ऑल द टीचर्स वर सिटिंग हियर. And of course, the lovely audience, because the best part is कि आप सो नहीं, क्योंकि अगर आप सो जाते तो फिर मुश्किल हो जाता. So thank you very much, and I hope that even if you can take only 1% what you know we have interacted upon, so it would be great. Thank you. गौरव जी बोल रहे थे तो आई कैन रिलेट टू नंबर ऑफ थिंग्स. तो एक दो मैसेज आ भी गए बीच में, है ना, मैं उतना मोबाइल साइड पर रख नहीं पाता. नहीं सर, आपके लिए नहीं था वो, वी डू वांट. वन वाज अवर जनरल सेंस चैंपियन क्लब टुडे वेंट टू बुड़ैल. बुड़ैल में उन्होंने आज हाइजीन पर और सैनिटरी पैड डिस्ट्रीब्यूशन पर काफ़ी सुबह सेशन किया था, और अब काफ़ी डिस्ट्रीब्यूशन भी, तो मुझे पिक्चर वो भेज रहे थे, तो आई वाज सेइंग जैसे आप कह रहे हैं. सो द सेम पैटर्न पे आज हमने एक हमारे कुछ टीचर भी और स्टूडेंट्स भी गए, तो सुबह नेचुरली कॉलोनी से पहले कुछ लोग इकट्ठा भी किया, फिर वहाँ से जो लोकल एमसी है वो भी हमारा स्टूडेंट था, तो उसको भी इन्वॉल्व किया. तो हाइजीन के ऊपर सेशन भी, कुछ डॉक्टर भी इन्वॉल्व किए थे, और देन एट एंड दे डिस्ट्रीब्यूटेड पैकेट्स हैविंग दिस पैड्स एंड एवरीथिंग. तो अभी उनका भी इवेंट क्लोज हुआ.
जो आप बात कर रहे थे कैंसर ट्रेन की, तो हमने हमारे मास्कॉम डिपार्टमेंट ने कैंसर ट्रेन के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री बनाई थी, और बाद में प्रॉबली इट वॉज ऑन द गोवा फिल्म फेस्टिवल दैट वाज डिस्प्लेड एंड अवार्डेड आल्सो। लेकिन जब वो अवार्ड होने के बाद हम सबको दिखाई गई तो हमारा भी रोना आ गया, बिकॉज इट्स अ फैक्ट के फैमिली में हर एक के कोई ना कोई ट्रेजेडी हुई होती है, तो पर्सन रिलेट विद दैट एंड द प्रॉब्लम्स वर एनकाउंटर। फिर हमने वो जो नारकोटिक्स के ऊपर भी एक विलेज पर डॉक्यूमेंट्री बनाई, बच्चे बना के लाते हैं हम तो चलो ठीक है क्लैरिटी करते हैं बैठ के, एंड इट वॉज अगेन ए थिंग के भाई एक विलेज में जो इतना ड्रग अब्यूज था कि किसी घर में मेल मेंबर बचे ही नहीं, एंड दैट डॉक्यूमेंटेड एंड दैट वॉज शोन इन फिल्म फेस्टिवल। एंड इस बार उन्होंने डिजिटल पोल्यूशन के ऊपर बनाई है कि किस तरह से हम एंड प्रॉबली यस्टरडे दैट वॉज सिलेक्टेड फॉर अ फिल्म फेस्टिवल होपफुली। So everyone is doing its own role actually, but what I am trying to say, gender sensitive सब में कुछ sociology department के लोग हैं, वो अपनी तरफ से social service करने की कोशिश कर रहे हैं, mass media वाले naturally taking a social problem, highlighting it, तो यही message मैं देने की कोशिश यहाँ से कर रहा था कि जिस भी तरीके से जब भी मौका मिले वो should contribute, and that's something desired। ये नहीं होता कि सब कुछ छोड़ के आप काम शुरू कर लें। और वो थैले वाली बात से मुझे याद आया कि कल परसों की बात है, हमारे पास वो चेयरमैन आए हुए थे ICSSR के, तो उनके ऑनर में हमने ताज होटल ना JW मेरिट में डिनर रखा था। उससे पहले कहीं पर कोई स्कूल में फंक्शन था, तो आई वॉज चीफ गेस्ट, तो चीफ गेस्ट से मैंने सीधा जाना था उधर JW मेरिट फॉर ए डिनर, तो घर से फोन आ गया सब्जी तो है नहीं है ना, तो नेचुरली आई वाज ड्राइविंग ए कार, तो मैंने डिक्की खोली, वहाँ चार पांच थैले पड़े थे, तो सब्जी खरीदी, फल खरीदे, भी घर है तो चलाना तो है ही है ना, तो यू मे बी ऑक्यूपाइंग एनी चेयर। तो जब मैं खरीद के निकल रहा था कोई स्टूडेंट मिल गए, वैसे नमस्ते करें ना करें वहाँ जरूर करते हैं, बट दैट्स रिक्वायर्ड, यू नो इट इज़ नॉट वट वी स्पीक, इट इज़ वट वी डू। तो होते हैं कुछ एलुमनाई भी मिल जाते हैं, कुछ they all when being a having a post सबको address करना ही पड़ता है, बात सुननी ही पड़ती है, नहीं तो अगले कहेंगे देखो कितनी कैसे हो गए, कितनी ego हो गई है, तो ऐसी, but that's a reality and this is a situation which we should all act as a role model। कुछ नहीं है उसमें, और really वही सब्जी मंडी में मेरे साथ जो मेरे पहले principal थे वो भी थे वहाँ पर, उनके पास भी थैला था, तो ओकेजनली वहाँ मिल गए तो हमने थोड़ी देर आपस में बातचीत भी की, और कॉलेज कैसे चल रहा है, क्या चल रहा है, तो उन्होंने दो लोगों को मुझे मिलाया हु वाज रिटायर्ड IAS, मैं सब्जी बंडी की बात कर रहा हूँ, वो भी वहीं थे और उनके पास भी थैले थे, तो मुझे लगा नहीं नहीं यार अगर ये कर सकते तो मैं क्या हूँ। चेंज ऐसे ही आता है, सो डू द थिंग विच इज acceptable to you, your order। और बहुत अच्छा गौरव जी ने तो बहुत को मैडम का तो मैं नहीं अटेंड कर पाया, बट सर्टनली ए ग्रेट कॉन्ट्रीब्यूशन एंड द वे ही वॉज कॉम्युनिकेटिंग इज वर्थ प्रेजिंग। थैंक यू, थैंक्स लॉट, यू कैन कैच मी। Now I'll request Dr. Sumita Sikka, Head of Fashion Designing Department, to come. Before I start, I would like to thank our worthy principal sir, who is so motivating and always welcoming. जैसे ही अफसर ने आपको बताया ये कि मैंने सर को कहा कि हम करा देते हैं, so there was a reason कि why there is so much of enthusiasm for this thing. तो मैंने जैसे ही सर को कहा he accepted it, and he is always motivating and supporting. कुछ भी करना हो you go to him and he is always supporting for it. और मेरा enthusiasm जो है that is inborn, natural, self-motivated, किसी की motivation की ज़रूरत नहीं पड़ती है,
So eager to work. Why? Work for the society, for a cause, for the younger generation, so that we can bring a change. कुछ हम कर सके तो उसको कर सके बाकियों से कराने से पहले खुद करना पड़ता है. If I am doing it, only then we can get it done and we can support the younger generation so that they can do it. So अब सर को भी सबको लग रहा है कि ये fashion से कैसे related है Earth Day. अभी उसके लिए सर we have done a quiz before the session started. We have done a quiz. तो उसके मैं results share करती हूँ आपके साथ. जैसे कि इस फैशन रिलेटेड टू दिस थिंग हमें यही देखना चाह रहे थे. और मेन जो इसमें कॉन्सेप्ट था कि फैशन से जब हम सोचते हैं कि हम अपने लिए कपड़े खरीद रहे हैं कि इज इट वी आर वी कंट्रीब्यूटिंग इन पॉल्यूशन और समथिंग, कुछ कर रहे हैं हम, गड़बड़ कर रहे हैं कि हम तो बस अपना स्मार्टली ड्रेसअप हो रहे हैं एंड वही है हमारा, उससे क्या फर्क पड़ता है अर्थ पे. बट अभी सबने जैसे बता ही दिया है कि हमारा एनवायरनमेंट को हम पॉल्यूशन से बहुत ज्यादा खराब कर रहे हैं. तो कपड़े कैसे रिलेटेड हैं, हमारे कपड़े कैसे रिलेटेड हैं उसमें, जो कंजम्पशन है हमारी, कंजम्पशन इज आल्सो अफेक्टिंग अर्थ टू अ ग्रेटर एक्सटेंट. नए नए कपड़े हमें रोज चाहिए होते हैं, कहीं पे जाना हो तो कह देते हैं कि इस ओकेजन के लिए मेरे पास तो है ही नहीं, है ना, नए चाहिए. सो that our desire to buy more has given rise to mass production. Otherwise क्या होता था, limited कपड़े होते थे, limited आसपास के tailors बनवा देते थे. But now what has happened is कि mass production से क्यों हुई mass production, क्योंकि हमें variety चाहिए, हमें अलग अलग designs चाहिए, हमें जल्दी जल्दी designs चाहिए. बहुत ज़्यादा mass production हो रही है because of our desires. हम डिमांड कर रहे हैं तो कोई प्रोड्यूस कर रहा है, अगर हम खरीदेंगे नहीं तो प्रोड्यूस क्यों करेंगे. और जब हम प्रोडक्शन ज्यादा हो रही है, उसके लिए एक क्वेश्चन था क्विज में भी कि प्रोडक्शन के लिए हम रिस्पॉन्सिबल हैं. इफ बी से नो टू मोर क्लोथ, अगर मेरे पास सेटिस्फाइड हूँ, दो जीन है, चार जीन है, अब मैं नहीं खरीदने जा रही हूँ, स्टोर्स पे डंप पड़ी है, नहीं बिक रही है, तो वाई विल दे प्रोड्यूस, दे विल स्टॉप प्रोड्यूसिंग एंड दे विल रिड्यूस द प्रोडक्शन, क्योंकि बिक नहीं रही है. बिकती तभी है जब हम जाते हैं खरीदने, और उसके लिए मीडिया इज टू ग्रेट, बहुत एक्सटेंड तक मीडिया भी रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि एडवर्टाइज करते हैं, वो हमारे अंदर क्रियोसिटी पैदा करते हैं कि वी शुड गो एंड बाय. सो बहुत सारी चीजें लिंक्ड हैं, हम मीडिया से इन्फ्लुएंस हो रहे हैं, हमारे पे बाहर की चीजें अफेक्ट कर रही हैं और हम जा जाके खरीद रहे हैं. और ये जो प्रोडक्शन है, कपड़ों की प्रोडक्शन, क्लोदिंग इज द सेकेंड लार्जेस्ट पॉल्यूशन ऑफ आर अर्थ. क्लोदिंग प्रोडक्शन से जो डाइज होती हैं, जो कलरिंग हो रही है कपड़े की, इट इज वेस्टिंग लॉट ऑफ वाटर. जो हमारा वाटर है वो बहुत हद तक वेस्ट हो रहा है, उसमें सारी डाइज डिस्चार्ज केमिकल्स जो यूज हो रहे हैं उसको पोल्यूट कर रहे हैं. एंड एयर भी, हमारी जो फैक्ट्रीज हैं, इतनी ज्यादा प्रोडक्शन हो रही है तो फैक्ट्रीज आर ऑल्सो रिलीजिंग सो मच ऑफ पोल्यूशन इन द एयर. और आपको ये आइडिया भी नहीं होगा कि जो हम एक कॉटन की टी शर्ट पहनते हैं या कॉटन की शर्ट पहनते हैं, उसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए कितना वाटर यूज होता है. इट इज ऑलमोस्ट 10,000 लीटर ऑफ वाटर विच इज यूज्ड फॉर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ द जस्ट वन टी शर्ट. एंड इफ आई टॉक अबाउट जीन, इट इज 20,000 लीटर्स फॉर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ वन जीन. So that much of water goes in the manufacturing of cotton, और ये हमारे cotton के कपड़े और jean को बनाने में use होता है. और हम क्या करते हैं उसको, कितनी देर उसकी value करते हैं, जब हम jean shirt लेके आ रहे हैं या jean लेके आ रहे हैं, एक तो वो हमें इतनी सस्ती मिल रही है, और सस्ती क्यों मिल रही है, mass production की वजह से उनकी इतनी cost कम हुई हुई है और हमें सस्ती मिल रही है, और हम बड़ी खुशी से ले रहे हैं कि सस्ता है, sale लगी है, ले लो. तो सेल लगी है, ले लो. एंड वंस व्हाट हैपेंड, चंडीगढ़ में सेल लगी थी सारा सेक्टर में, वी आल्सो डिसाइडेड कि जाके शॉपिंग करके आते हैं, वी सेल लगी है. एंड फ्रॉम माय हाउस, फ्रॉम 15 सेक्टर वी ट्राइड टू एंटर 17 एंड वी कुडंट एंटर दैट एरिया, दैट वाज सच आई कुडंट रिकॉर्ड दैट मूवमेंट. हम वहां पे 17 में कहीं पे एंटर करके पार्किंग नहीं कर पाए, we have to just take a round and come back to our place, क्योंकि parking all the roads jam. हुआ क्या था,
ओकेजन भी था कोई एंड सेल्स वर गोइंग ऑन, इट वाज अ सेल सीजन. सो जब सेल होती है तो हमें लगता है फ्री है ले लो उठा लो सारा. सो व्हाट वी आर डूइंग एक्चुअली, हम अपने घर कचरा गंद जो भी हम लेके आ रहे हैं एंड वी आर प्रमोटिंग इट ऑल्सो. जो मैन्युफैक्चरर है वो तो दे आर बिकमिंग रिच, वी आर प्रमोटिंग दैट फैशन. एंड हुआ क्या है, आपको जैसे बताया कि हमारी प्रोडक्शन में, कपड़े की प्रोडक्शन में वाटर इज बीइंग यूज्ड, और हमारे जो कॉटन है दैट कम्स फ्रॉम ट्रीज, नेचुरल प्लांट से आता है, रेयन के लिए ट्रीज यूज होते हैं. तो ये नेचुरल रिसोर्सेज एंड वी हैव यूज्ड दैट नेचुरल रिसोर्सेज टू सच एन एक्सटेंट दैट वी ओवर यूज. यू कैन सी फ्रॉम दिस कि हमने अपने नेचुरल रिसोर्सेज को कितना ऑलरेडी एक्सेस में यूज कर लिया है. अगर अभी भी हम उन नेचुरल रिसोर्सेज को ले लेके कपड़ा बनाते रहेंगे तो अब हमारा एंड कहाँ होगा. दैट इज वाई गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स बहुत है, देर आर सो मेनी इनिशिएटिव्स बाय द प्राइवेट कंपनीज एंड पब्लिक सेक्टर. जैसे आपकी प्लास्टिक की बॉटल्स का ही आपने देखा होगा कि प्लास्टिक की बॉटल्स इकट्ठी होके पॉलिएस्टर इज बीइंग प्रोड्यूस्ड और उससे जीन्स डेनिम्स बन रही हैं. देर आर सो मेनी पीपल डूइंग एफर्ट फॉर सेविंग द एनवायरमेंट एंड रेयन की कटिंग के लिए की स्पेशल दे आर मेकिंग स्पेशल कोई डेडिकेट करते हैं एरिया की, वहीं से ही ट्रीज कटेंगे और रेयन की प्रोडक्शन के लिए. मतलब एवरीवेयर एफर्ट इज बीइंग देयर. अभी ये देखा ही है कि हमने कि कैसे हो रहा है, हमारी मास कंजम्पशन का रिजल्ट क्या है. आई होप यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट दिस. अगर नहीं देखी है तो अभी मैं दिखा नहीं रही हूँ, आई वोंट टेक मच ऑफ योर टाइम. कि प्लीज अपने फ्री टाइम में, ये एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म है, देख जरूर लेना, इट्स अ ट्रू कॉस्ट. सो एक्चुअली दिस फिल्म इट विल चेंज द वे यू थिंक अबाउट योर क्लॉथ्स. व्हाट दिस स्टोरी इज बेसिकली इट इज मेड ऑन द एपिसोड, ये एक राना प्लाजा का इंसिडेंट हुआ था. सुना है कभी 2000 में राना प्लाजा इंसिडेंट बांग्लादेश में, वेयर अ बिल्डिंग कलैप्स्ड एंड सो मेनी लेबरर लॉस्ट देयर लाइव्स. जस्ट वॉच दिस मूवी, इट इज वेरी शॉर्ट, 13 मिनट्स की है. And it will really change the way you think for your clothes. हुआ क्या है कि mass production के लिए those people are exploited to such a great extent कि उनको एक time की खाना भी नहीं मिलता है. So actually जब हम खरीदते हैं उनको mass production वाले कपड़ों को खरीदते हैं, we are promoting, we are encouraging the manufacturers कि हमें और सस्ते कपड़े दो. It is not a good thing. It is not in a favor. I have asked one question, जिसमें था कि fast fashion, should we go for fast fashion or slow fashion? So पता, I am not sure whether you are aware of this कि fast fashion or slow fashion है क्या? Fast fashion is when we are getting such clothes, mass produced clothes. And slow fashion is जब कि हमारे कपड़े एक लूम पे, खड्डी पे, विलेजेस में, जब आराम से स्पीड पे, दे आर नॉट प्रोड्यूस्ड बाय प्रोड्यूसिंग दैट मच ऑफ पोल्यूशन, एयर पोल्यूशन नहीं कर रहे हैं, खड्डी पे आर्टिजन कारीगर जो है वो बना रहे हैं, दैट इज स्लो फैशन. अगर हम वो प्रमोट, वो खरीदते हैं, वो बाय करते हैं, वी कॉन्ट्रीब्यूट इन इकोनॉमी, उनके घर चलाने में हम हेल्प करते हैं. अदरवाइज हो क्या रहा है, हम एक्चुअली उनको एक्सप्लॉयट, इफ वी बाय फास्ट फैशन वी प्रमोट, क्या कर रहे हैं हम, कंज्यूमरिज्म को और प्रमोट कर रहे हैं और एनवायरनमेंट की डिप्लीशन प्रमोट कर रहे हैं और उनकी जो एक्सप्लॉयटेशन है लेबर्स की वो हम प्रमोट कर रहे हैं. सो एक्चुअली वी आर बिकमिंग कल्प्रिट टू दैट पार्ट. सो वी शुड नॉट गो फॉर सच थिंग्स. एक ये डॉक्यूमेंट्री आप अपने आप देखोगे तो पता लग जाएगा. एंड देयर इज अनदर डॉक्यूमेंट्री फिल्म विच इज टेक्सटाइल माउंटेन, द हिडन बर्डन ऑफ आर फैशन वेस्ट. द हिडन बर्डन ऑफ आर फैशन वेस्ट, दिस movie, this is again on social and environmental cost of second hand clothing trade at its way in the south. होता क्या, हमें लगता है कि हमने donate कर दिया कपड़ा, हमने कहीं पे दे दिया, so it is our duty is done, हमने तो saving कर दी, हमने अच्छा काम किया, हमने तो पुण्य का काम कर दिया कि हमने donate किया, हमने maid को दे दिया, हमने किसी को दे दिया. But have you seen कि जब हम donate करते हैं उसके बाद ये कहाँ पे जाते हैं, ये waste, ये वेस्ट, आर दे एक्चुअली वेयरिंग इट, आर दे एक्चुअली यूजिंग इट? नो, यू विल फाइंड देम लाइंग इन द रिवर बेड्स और बहुत जगह पे इधर उधर वेस्ट पड़ा होता है. एंड दिस मूवी विल गिव यू अ क्लियर पिक्चर कि वेस्ट जो है, वेस्ट इज एक्चुअली डंपिंग देयर वेस्ट इन साउथ एरियाज, साउथ अफ्रीका में, कीनिया में, ऐसे. इंडिया इज ऑल्सो बिकमिंग अ हब ऑफ दिस सेकेंड हैंड टेक्सटाइल वेस्ट.
कांडला पोर्ट है गुजरात में, वहां पे स्टीमर्स आते हैं सेकंड हैंड क्लोथिंग के. और इंडिया में बच्चे, आई विल नॉट टेक मच ऑफ योर टाइम, इफ यू कैन गिव मी जस्ट 2 मिनट्स, वी आर जस्ट वाइंडिंग अप. कांडला पोर्ट पे वेस्ट आती है सेकंड हैंड, और इंडिया में हमारी इतनी फ्ली मार्केट बन गई है. यहाँ पे हमारे पास दिल्ली में सरोजनी मार्केट, यू मस्ट बी नोइंग, चंडीगढ़ में ही 15 सेक्टर की रेडी मार्केट, 22 की पटेल मार्केट. यहाँ पे क्या आ रहा है, जो ब्रांडेड कपड़े आपको मिल रहे हैं दे आर एक्चुअली सेकेंड हैंड क्लोदिंग और एक्सेस ऑफ द इंडस्ट्री. जो इंडस्ट्री का सरप्लस बन जाता है, जो बिकता नहीं है, दे आर सेंडिंग इट टू द मार्केट्स लाइक दीज फ्ली मार्केट्स, और जहाँ पर वो इतना सस्ता बिकता है, और हम बहुत खुश होते हैं लेके कि येस आई हैव सोर्स्ड दिस नाइकी और सुपर ड्राई और दीज ब्रांड्स एट अ चीपर प्राइस. बट एक्चुअली वो क्या रहा है, हम सारे इसके जिस साइड, अगर हम वेस्ट को दान भी कर रहे हैं ना, तब भी वो हमारी अर्थ पे बर्डन ही पड़ रहा है. आई हैव रेड अ वेरी ब्यूटीफुल कोटेशन, उसमें था कि एक वर्ड हम यूज करते हैं थ्रो अवे, सो देयर इज नथिंग दिस वर्ड अवे. अवे मींस आपने, मैंने अभी थ्रो अवे किया, मैंने थ्रो अवे किया तो आपके पास आ गया. वेस्ट इज थ्रोइंग अवे देयर वेस्ट टू द साउथ, तो साउथ सारा भरी जा रहा है, इंडिया सारा भरी जा रहा है, ये सब भरी जा रहे हैं. तो इसके लिए अब इतनी बड़ी बड़ी बातें हम कर लेंगे, तो इसका हम क्या कर सकते हैं. दे आर प्रोड्यूसिंग देयर वेस्ट एंड दीज आर द सम ऑफ द पिक्चर्स ऑफ द इंडस्ट्रियल वेस्ट जो हम इधर उधर देखते हैं, एंड दीज आर द डंपिंग ग्राउंड्स कि जहाँ पे ये सारे कपड़े की वेस्ट या ऐसे नीचे जो आ रहा है. क्लोथिंग इज बिकमिंग अ, क्लोथिंग इज अ बिग पार्ट. अगर परसेंटेज देखो ना डंप्स में, तो क्लोथ्स का बहुत बड़ा परसेंटेज है जो क्लोथिंग डंप्स में. तो अब इसमें क्या होता है, जब अभी कई बार क्या होता है, डंपिंग में नीचे अगर कपड़ा दब जाए तो इट रिड्यूसेस सो मेनी ऑफ डेंजरस गैसेस, मीथेन गैस या ऐसी चीजें रिलीज करता है, एंड दैट पार्ट बिकम अनहेल्दी, अनफिट फॉर द लिविंग. वो खराब हो जाते हैं वहां पे, तो सस्टेन करना बहुत मुश्किल हो जाता है. और बहुत कॉमन चीजें चली हुई हैं आजकल, जो अर्थ डे अवेयरनेस पे ऐसे कुछ हो रहे हैं, हम हमेशा ये 4 चीजों की या 5 चीजों की बात करते हैं कि हम रिसाइकिल करेंगे जी, रीथिंक करेंगे, रीफैशन करेंगे, अपसाइकिल करेंगे. हम अपने डिपार्टमेंट में भी बहुत कुछ ऐसे एफर्ट्स करते रहते हैं कि हमने ये वेस्ट से ये बैग बना दिया जी, वेस्ट से वो बैग बना दिया. सो विल इट एक्चुअली सेव आवर प्रॉब्लम, विल इट एक्चुअली हेल्प इन सेविंग द एनवायरमेंट, अगर हम उसको रीयूज, रीसाइकिल, रीथिंक, ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, तो क्या एक्चुअल में चेंज आएगा? आ सकता है स्पीड, स्लो डाउन होगी स्पीड. मास प्रोडक्शन वाले तो मास प्रोड्यूस कर ही जा रहे हैं. मेरी कंट्रीब्यूशन करेगी, हेल्प कर नहीं करेगी, कैसे करेगी? स्लो डाउन द स्पीड ऑफ द dumpster में पहुंचने की स्पीड स्लो डाउन, जहां पेपर थ्रो कर रहे हैं, इंस्टेड ऑफ वी आर रीयूजिंग इट, इट विल रीच द डंपस्टर, बट द टाइम विल स्लो डाउन एंड अल्टीमेटली वी विल कॉज अ लिटिल अमाउंट ऑफ लेस हार्म टू द एनवायरनमेंट. यस, वी विल एक्चुअली इंक्रीज द लाइफ साइकिल ऑफ दैट प्रोडक्ट. इंस्टेड ऑफ थ्रोइंग इट डायरेक्टली टू द डंप, वी आर इंक्रीजिंग द लाइफ साइकिल, एंड इंक्रीजिंग द लाइफ साइकिल विल डेफिनेटली कॉन्ट्रीब्यूट इन दिस चेंज. एंड जो चेंज हम लाना चाहते हैं सोसाइटी में या कुछ भी चीजों में या कंजम्पशन पैटर्न में, वो चेंज कैसे आएगा? फर्स्ट आई हैव टू ब्रिंग दैट चेंज इन माई सेल्फ, राइट? सो व्हाट इज दैट चेंज, हाउ आई कैन ब्रिंग दैट चेंज इन, अपने में चेंज कैसे आ सकता है? ये साइंस वालों ने, ये सबने देखा हुआ है 10th में, दिस इज अ ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस, द ट्रांसफॉर्मेशन एंड मेटामॉर्फोसिस. ये साइंस वालों के लिए बड़ा इंटरेस्टिंग सा लग रहा है. So, change is the only constant which is there in fashion as well as in life. मुझे अपने आप को चेंज करना है, बाहर का इन्वायरमेंट अपने आप चेंज होगा, मुझे अपने में चेंज क्या लाना है? फर्स्ट आई हैव टू, इतना सारा आपने सुना सर को, और यही मोटिवेट कर रहे थे कि हम पानी का कम यूज करें, है ना, लाइट्स ऑफ करें. तो ये चेंज आएगा कैसे? चेंज आएगा विद द अवेयरनेस. अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए हमने ये रखा हुआ सेशन रखा है कि अवेयरनेस. सो एक और अवेयरनेस जो क्रिएट करनी है, एक और जो अवेयरनेस है जो ट्रांसफॉर्मेशन ला सकती है, इफ वी चेंज द कॉन्शियसनेस दैट आई एम नॉट दिस बॉडी, आई एम अ सोल एंड दिस बॉडी इज अ गिफ्ट टू मी. इफ वी जस्ट कम इन दिस अवेयरनेस,
that I am a soul in this body, so the habits or the other belief system or my thought pattern which I want to change, I actually want to contribute and do something for the society. So many people might be interested, मतलब सबको होता है अंदर से zeal, enthusiasm रहती है कि हम कुछ करें, कुछ करें. वो कुछ कर नहीं पाते हैं रूटीन रट में और रूटीन की चीजों में, फैमिली लाइफ है, इधर है, स्टडीज हैं. तो वो चेंज पहला अगर हम इस ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ आवर सेल्फ ले आते हैं कि आई एम नॉट दिस बॉडी, आई एम, एवरीवन इज अवेयर ऑफ दिस फैक्ट कि ये बॉडी 25 सेक्टर में जाएगी, इसको वहां पे जला देंगे और वहीं रह जाएगी. व्हाट आई एम नॉट दिस बॉडी, आई एम अ सोल हु इज इन दिस बॉडी. And I have to take charge of all my actions, my thoughts and words. Who is taking charge of those words, actions and thought? That consciousness. The consciousness that I am a soul. And soul is responsible. And soul has its mind. It has its belief system. अगर हम उस consciousness में awareness में आते हैं, तो हम अपने words को और body को change कर सकते हैं. And ये awareness आती कहाँ से है? आपकी spirituality से. So that's why there was a question in the quiz also. Quiz में कि do spirituality, how can spirituality contribute in sustaining our environment? How many of you are spiritual? कोई किसी ने कोई spirituality के बारे में अच्छा लगता है सुनना, बात करना, right? Spiritual. What is spirituality? What is spirituality? कोई बात कर सकते हैं? What is spirituality? Becoming aware of self. Spirit है हम all, we all are spirits. मानते हो कि नहीं मानते इस बात को? तो what is spirituality? Knowing yourself. Do I know myself well? क्या मुझे अपने आप का पता है अच्छे तरह से? मैं चेंज लाना चाहती हूँ सोसाइटी में, अर्थ पे, इन्वायरमेंट में, तो क्या पहले मैं अपने में चेंज ला सकती हूँ? इफ आई कैन ब्रिंग दैट चेंज इन माई सेल्फ, आई कैन ब्रिंग द चेंज इन द एनवायरमेंट. अच्छा, किस किस को लगता है हमें गुस्सा बहुत आता है? गुस्सा बहुत आता है. अपने गुस्से को कंट्रोल कर सकते हो? गुस्से को कंट्रोल कर सकते हो? नहीं. तो हम बाहर के एनवायरमेंट को कैसे कंट्रोल करेंगे? वो तो मेरा ही नहीं है. पहले जो चीज मेरी है, कैन आई चेंज दैट? मेरी है ना, मेरा गुस्सा बोल रहे हैं ना, तो मैं उसको चेंज नहीं कर सकती? कर सकते हो? बताइए प्लीज. कर सकते हो? कैसे कर सकते हैं? कैसे कर सकते हैं अपने गुस्से को चेंज? ओनली बाय बिकमिंग अवेयर ऑफ दैट एंगर. सो इफ वी वॉन्ट टू एक्चुअली कॉन्ट्रीब्यूट इन सेविंग द एनवायरमेंट, इन डूइंग सच बिग टास्क, इन नर्चरिंग द अर्थ और समथिंग, कुछ भी हम बेनिफिशियल बाहर की दुनिया के लिए करना चाहते हैं, तो सबसे पहले वो यहाँ से शुरू होता है, सेल्फ से. हेल्प योर सेल्फ फर्स्ट, बिकम अवेयर ऑफ योर सेल्फ, टेक चार्ज ऑफ योर फाइव एलिमेंट्स. वॉट आर दोज फाइव एलिमेंट्स? सबको पता है हमारे फाइव एलिमेंट्स को, अर्थ, वॉटर, एयर, फायर एंड स्काई. इट इज, दीज आर द फाइव एलिमेंट्स. अर्थ ये फाइव एलिमेंट्स की बनी है, और मेरा शरीर कौन से फाइव एलिमेंट्स का बना है? इन्हीं फाइव एलिमेंट्स का माई बॉडी इज मेड. ये जो बाहर के पांच एलिमेंट है, यही मेरी बॉडी है. इफ आई एम टेकिंग केयर ऑफ दिस नेचर, दिस अर्थ, आई विल बी एबल टू कॉन्ट्रीब्यूट इन अ वेरी ब्यूटिफुल वे टू नर्चर द एनवायरमेंट. टेक केयर ऑफ योर चार्ज, सॉरी, टेक केयर ऑफ योर थॉट्स. जो हम थॉट्स पैदा करते हैं, देखो, एक दिन में आई एम कॉन्ट्रीब्यूटिंग हेयर एज हेड ऑफ द डिपार्टमेंट. घर में मेरा रोल मदर का है, डॉटर है, और बहुत सारी ड्यूटीज हैं दिन में, ठीक है? एंड यू आर रिसर्चर ऑल्सो. कितने सारे हम काम कर रहे हैं, और वो काम कैसे होते हैं? सिर्फ थॉट्स से. एक नेगेटिव थॉट कैन स्पॉइल योर होल डे. एग्री करते हो? अगर एक थॉट, किसी फ्रेंड ने ताना मार दिया ना कि आज तो तूने ये ठीक नहीं किया था, तो मम्मी ने शॉपिंग पे जाना है तो वहां जाने का भी दिल नहीं करेगा. मानते हो कि नहीं? क्योंकि फ्रेंड ने ताना मारा था, फ्रेंड ने कुछ गलत कह दिया था, और मेरा मूड ऑफ है. मेरा मूड ऑफ क्यों हो गया? बिकॉज समबडी सेड समथिंग रॉन्ग टू मी. तो मेरा मूड क्या उनका मोहताज था? इज माई मूड देयर प्रॉपर्टी? मेरा मूड किसी और की प्रॉपर्टी है? तो फिर हाउ दे आर कंट्रोलिंग माई मूड? So these are the things. Please change, bring that change in your thoughts.
जब हम हमारे संकल्प हमेशा पॉजिटिव रहते हैं, हमारे थॉट्स की चेकिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. वी शुड ऑलवेज बी चेकिंग व्हाट आई एम थिंकिंग. वॉट एवर वी थिंक दैट इज कम्युनिकेटेड एंड ट्रांसलेटेड इन आवर वर्ड्स एंड आवर वर्ड्स बिकम आवर एक्शन. अगर हम सोच लें कि हमने इस चीज को सक्सेसफुल करना ही है, हमने अच्छा करना ही है, तो इट विल स्टार्ट ऑटोमेटिकली वो वैसे ही फॉल करने लग जाती हैं चीजें. देयर माइट बी हर्डल्स और समथिंग, बट वेयर आर यू फोकसिंग. हर्डल्स आएंगे रास्ते में चलते हुए, वो कहते हैं ना स्पीड ब्रेकर आते हैं. अगर मैं स्पीड ब्रेकर आ गया और वहीं पर रुक गई कि मेरे से तो इस पर चढ़ाई नहीं होती, यू जस्ट हैव टू क्रॉस इट. कीप ऑन मूविंग विद द पॉजिटिव माइंड सेट अहेड. That you have to do it, you have to do it wonderfully and beautifully, you have to accomplish this task. So, वो thoughts से आ रहे हैं, thoughts मेरे words में convert हो रहे हैं, words हमारे action में बन रहे हैं. And whatever actions we do, that becomes our attitude. अब गौरव सर यहाँ पे हैं, हमारी association 2010 की है, तो उनके ये जो attitude है, जो उनका social work और ये, अब कितनी देर से वो actions को attitude में ला चुके हैं, वो पता है कि वो natural nature बन जाती है. जो हमारा एटीट्यूड होता है वो हमारी नेचुरल नेचर हो जाती है, किसी को कहने की जरूरत नहीं होती. अब ये नेचुरल नेचर ही हमारी पर्सनैलिटी है विच इज कम्युनिकेटेड टू द वर्ल्ड. अगर आपने फोकस किया सिर्फ अपने थॉट्स पे और जो आपकी पर्सनैलिटी बनेगी, दैट इज हाउ इट इज गोइंग टू कॉन्ट्रीब्यूट फॉर सेविंग द एनवायरमेंट, फॉर सेविंग द वर्ल्ड, फॉर सेविंग द अर्थ. सो प्लीज पे अटेंशन टू योर थॉट्स and that is your personality and that's what is communicated to the environment. जो मेरी personality thoughts communicate हो रहे हैं environment को, positive vibrations जा रही हैं, वो सारा जो है that makes a reality. अब जैसे principal sir की एक मुझे बहुत बात अच्छी लगी, उन्होंने present generation के लिए, नहीं तो otherwise बहुत सारी चीज कोई सुनो ना, कोई हमेशा negative ही बोलते होते हैं कि ये तो सुनते ही नहीं, ये बच्चे तो classes में आते ही नहीं, ये तो ऐसे हैं, ये वैसे हैं, but he was so positive, he is always positive in his words and thoughts ki ye generation jo hai wo bahut aware hai. ab koi aur bhi hota hai wo dekhte hai ki inko to kuch pata hi nahi hota. so it is the thoughts, thought process jo hai na, is institution ki growth ko koi nahi rok sakta with such kind of a leadership when he has such a positive framework of mind. aur hamesha wo hamesha progressive way mein hi sochte hain और आगे हमेशा मोटिवेटिंग रहते हैं, तो उनकी सोच इसको जरूर कहीं ना कहीं ऊपर लेके जाएगी. तो हमारी सोच पे हमने काम करना है कि व्हाट थॉट्स, और सोच ये नहीं कि एक बार हाँ मैंने सोचा, उसके लिए दो काम कर सकते हो विच प्रैक्टिकली यू कैन डू और इसका बहुत इम्पैक्ट होता है. व्हेन वी फर्स्ट गेट अप इन द मॉर्निंग, पहली समय एकदम से आंख खुलते माई सबकॉन्शियस माइंड इज एक्टिव फॉर 10 मिनट्स, राइट. उस टाइम पे जो भी हम थॉट्स क्रिएट कर रहे हैं ना, actually those thoughts are creating my personality. बहुत important है, please pay attention to this, कि सुबह उठते अगर एकदम से उठते ही ख्याल आया ना, ओहो मैं तो लेट हो गया, ओहो ये तो होना ही, ये तो यहाँ जाना था, क्या हो गया, लेट हो गया, ये ऐसे ऐसे वाले thoughts नहीं आने चाहिए. सुबह उठते ही just have a feeling of gratitude towards the God or towards the Supreme, whatever you have faith in, just have a feeling of gratitude. Thank you God for giving me this day and थैंक यू. जो भी है, जो भी आपको प्रेयर करनी है, प्लीज जस्ट फोकस ऑन, और वेन एवर यू वॉन्ट टू सी योर सेल्फ आफ्टर 10 डेज, विजुअलाइज दैट ऑन द फर्स्ट थिंग इन द मॉर्निंग. पहले 10 मिनट आप अपने आप को वो करता हुआ विजुअलाइज करो, एंड देन यू विल सी दोज थिंग्स बिकमिंग अ रियलिटी. सीरियसली 10 मिनट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं. और रात को सोने से पहले 10 मिनट अपने लिए जस्ट टू वाइंड अप योर डे. Everything, whatever you have done, आपसे कुछ अच्छा हुआ, किसी का दिल दुख गया, किसी ने आपको कुछ कह दिया, just forgive and forget everything what you have. It is like clearing a board. जैसे अब टीचर एक क्लास में आएंगे, हम सबसे पहले आके अपना ब्लैक बोर्ड या व्हाइट बोर्ड क्लियर करते हैं, तो वो अगर रात को आप क्लियर करके सोएंगे, यू विल नॉट बी कैरिंग द बर्डन ऑफ दैट डे फॉर द नेक्स्ट डे. वो आपने रात को ही क्लियर कर दिया, यू विल वेक अप विद अ वेरी फ्रेश माइंड. तो रात को जो भी करना है, कैसे भी लेटर लिखने का, डायरी राइटिंग का जो है हॉबी होती है, सो दोज काइंड ऑफ थिंग कैन रियली हेल्प यू इन टेकिंग आउट द बर्डन ऑफ द डे एंड फ्रेशिंग स्टार्टिंग द नेक्स्ट डे वेरी फ्रेश मूड, राइट. सो आई थिंक दिस इज सम पावरफुल थॉट्स रिगार्ड फॉर द क्लोदिंग. मोस्टली यही होता है कि मेरे वार्डरोब में मैंने कहीं जाना है, मेरे पास तो कपड़े ही नहीं है. Just create this thought, my wardrobe is beautiful and you will find clothes for every occasion.
and just buy. I am always ready for any occasion. मेरे पास बहुत अच्छा है, मैंने ही पसंद करके खरीदा था. So if I have to go again, I can always carry that. I buy clothes sensibly. ऐसे ही नहीं कि shopping है तो फटाफट से खरीद लो. Always buy clothes sensibly. I am responsible for my nature and nature of five elements. So these are some beautiful thoughts. I am responsible for promoting slow fashion and creating job for artisans. So these are, I am responsible to make earth clean and green. And then last is, I am satisfied wherever, whatever I have or wherever I am. So this satisfaction will actually take you to the another height. Once you are stably standing on one platform, you can always raise to the other. So satisfaction is the realization which can take you to another level. I just want to end by sharing a small video of 2 minutes only. I, on the behalf of our college, would like to extend hearty word of thanks to our esteemed guest and all the people who are present here who contributed their valuable time today to listen to the beautiful words of our guest. And at the end, I would just like to say the gist of the story is that, you know, the small steps count. If we'll do small deeds every day, we'll be able to achieve our goal and, you know, have a greener lifestyle in the coming times. So I would just like to say, please everyone contribute even a small step for making, you know, healthier lifestyle and healthier life for your coming generations as well. Thank you. I request Dr. Sumita Sikka to present token of love to the keynote speaker of the day. Yes.